हेलो फ्रेंड्स, मैं फिर से आ गई हूँ शंभू मम्मी। और ये मेरा शंभू है। और अब मैं इसको खोल रही हूँ क्योंकि इसका तो शाम का टाइम हो गया है और मैं और मेरा बच्चा मैंगो खाएगा। ये आई मैंगो की प्लेट और ये मिला चमलू। शंभू मैंगो खाएगा, आ जाओ। मेरा बेटा मैंगो खाएंगे तो मैंने सोचा क्यों ना हमको तो शेयर कर दे। थोड़ा सा आपसे खाएगा नखरे कर रहा है। अच्छे में अभी खोला है ना। लाडला सा है, मम्मी के हाथ से खाना है। लाडला बनके। तो हमने फ्रूट शेयर किया था। क्या खाया था शंभू हमने उस दिन? आलू। मैंने कहा बड़े दिन हो गए, मैं तो शंभू की मैंने ना खोल की वीडियो नहीं बनाई है, तो मैंने कहा आलू बना देती हूँ और माँ बेटा मैंगो भी खा लेंगे थोड़ा थोड़ा साथ में। इसी बहाने हम खाते रहते हैं। फ्रेश और अपने आप के प्लेट के पास है ना। माँ बेटा ऐसे मैंगो खाते हैं। सुंदर बच्चा है बड़ा मेरा, बहुत सुंदर है। आप लोग बोलते होंगे अपने आप ही लगी रहती है, बहुत सुंदर है, बहुत सुंदर है सुंदर। तो मैं क्या बोलूँ, फिर मैं सुंदर ही तो बोलूँगी ना, क्योंकि ये सुंदर है। अच्छा बेटा बड़ा वाला, छोटे वाले क्यूब लाई हूँ बड़े इज्जतदारी पे काट के कि मेरा छोटा बाबू खाएगा। चाहिए उसको सबसे बड़ा वाला पीस। ये है मेरा प्यार। सारे बोले थे अपने आप ही मम्मा तारीफ करती रहती है, बहुत सुंदर है, बहुत सुंदर है। तो भाई सुंदर है तो सुंदर ही तो बोलेंगे ना। मेरा बच्चा काली भी बच्ची है, बहुत प्यारी बच्ची है मेरी, बहुत प्यारी। तो इसकी मुझे एक बात बड़ी सही लगती है, कैमरा ऑन करती है ना तो ये सामने देखता है अपने आप को और अपने आप पे रिएक्ट भी करता है, कुछ ना कुछ बोल भी देता है कभी कभी। अभी ज़रा खाने के मूड में नहीं, तो अभी तक आई लव यू मम्मी का बच्चा शुरू हो गया था, है ना। मेरा गुड्डा राजा खा ले, पूरी प्लेट फिनिश करेगा। अच्छा आप पता क्या कर रहे हैं, जूसेस साइड में आम के आ रखे हैं जो मैंने कटिंग करके काटते हुए जूस का होगा ना प्लेट में, वाला और खाएगा फ्रूट और खाएगा। मैं आपको बता दी तो मेरे बच्चे तो सुंदर तो है ही बहुत और वो बहुत ज़्यादा सुंदर है। और कुछ सुनना है शंभू की तारीफ में, और कुछ सुनना तो बता दो। शंभू कुछ तू भी बोले। आई लव यू। आज मेरा गुड्डा खा ले, नहीं तो मम्मा फिनिश कर देगी। एक्चुअली पहले भी खा बैठा है, वीडियो बनाने से पहले हम सब खिलाई रही थी। तो गाना मेरे दिमाग में क्लिक किया, मैं यार मैं से अच्छा आम काटते काटते वीडियो बना देती हूँ, है ना। तो फिर मैंने कहा चलो टाइमिंग तो हो गया, मैं शाम को उसको खोल देती हूँ, सुबह भी खोलती हूँ कई बार। पर वो टाइम देखना पड़ता है क्योंकि मैं इस रूम में अगर नहीं हूँ तो मुझे पंखा ऑफ करके, है ना, खोलना पड़ता है। तो उस टाइम पे मैं खोल देती हूँ उसको। शाम को मेरा फिक्स है 5 बजे मैं उसको खोलती हूँ और आराम से 9-10 बजे तक जब बिल्कुल बिना टाइम होता है हमारा, उस टाइम इसको उसी देर में पापा भी आते हैं, मैं भी आती हूँ, उसको मिलना जुलना, बातें भी करेगा, कंधे में बैठेगा, प्यार करेगा, सब कुछ करता है ना। तू भी दूर हो गया है, इधर आ जा। कहाँ दूर बैठा हुआ है, उतनी देर में ये सब कुछ बातें भी कर लेता है खूब सारी, मम्मी पापा। फिर आपको पापा आते हैं तो पापा से भी बातें हो जाती हैं, पापा को इतना प्यार करता है। ये शेयर करी थी हमने पापा वाली वीडियो। अच्छा अभी मैंने दूसरी वीडियो भी बनाई है
पापा के साथ ही पापा के साथ बेचारे को रात को ही टाइम मिलता है, ऑफिस और संडे के नहीं घर में होते हैं, और बाकी डेज में तो ऑफिस होता है, तो शाम को आते हैं। शाम को आते तो शंभू बिल्कुल तब कोई मम्मी नहीं, उस टाइम बस पापा पापा चलता है इसका, उनके आगे पीछे। वो खोलेंगे तो कंधे में बैठा रहेगा, पप्पी करता रहेगा, दाल पे ऐसे चाटता रहता है ना। क्या तो सुन रहा है इसको ना, मेरे को लगता है इसको मेरी आवाज़ अच्छी लगती है। जब भी मैं बात करती हूँ ना, किसी से भी बात करूँगी, फोन पे भी बात करूँगी, तो इवन पिंजरे में भी होता है तो इवन देखता रहेगा। और अगर मैंने उसकी उसको बोलती ना मेरे शंभू मेरा बच्चा, तो उसकी मुंडी हो जाएगी टेढ़ी और आँखें ऐसे करने शुरू करते है ना। ओ मेरा बच्चा आ जाए मेरी छोटी बेटी, मेरा बच्चा, मेरा छोटा बच्चा, मम्मी का बच्चा, सुंदर बच्चा। कैमरे में देख रहा है मेरी मम्मी, यहाँ भी दिख रही है और वहाँ भी दिख रही है। कौन सी वाली ज़्यादा अच्छी मम्मी है, वो वाली है ये वाली? कौन सी मम्मी अच्छी है सोना? हाँ राधे राधे। वही मीठड़ू, मिर्ची खाता है तो मिर्ची की खुशबू, मैंगो खाता है तो मैंगो की खुशबू। कितना मिठड़ू बाबू है। ये शरीफ भी है, पता है, ये बहुत शरीफ है, कोई फालतू का इसका वो नहीं होता, बस मम्मी चाहिए इसको, है ना भाई। ये निम्मा निम्मा बाबू है, सोना सोना बाबू मेरा बच्चा। राधे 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 बोलेगा। ये अगेन इसकी निम्बोड़ी फेवरेट, ये रखी हुई है, खाएगा तो खाएगा, नहीं खाएगा तो नहीं खाएगा, मेरे बच्चे की मर्जी।